Hello children, how are you all? Class 5, hope you all are fine, fit and fine. Okay, very good. Okay, so now this is the video of English 2, English grammar, with the new chapter. As you can see, it's written here, chapter name. The first chapter of English grammar is nouns. What is the chapter? Nouns. Nouns ke baare mein. It's a very common and it's very easy chapter. This chapter we have from our class first. We started this first, second, third, then fourth, and now in fifth. Okay, so it's very easy chapter, nouns. So what are nouns? It's very simple and easy. Nouns, I have a name, you have a name, animals have name, things have name. So the words which are used to show the name of any person, of any animal, of anything, or any ideas, feelings, those words are known as nouns. This we have done. ठीक है? For example, बहुत simple से example ले सकते हैं हम, हमारा नाम, my name, as my name is Gurpreet. ठीक है? So my name is Gurpreet. That name is known as noun. You people have names. So आपके names भी क्या हैं? Nouns. ठीक है? So these type of words are known as nouns. Now for further, these nouns are divided into parts. They have the classification. Nouns have some categories. What are those types? ठीक है? Four types are written here. See, you can see that four types of nouns are written here. The first one is common nouns. The second one is proper nouns. The third one is concrete nouns. And the fourth one is abstract nouns. So these are four types of nouns. What are these? Common nouns, proper nouns, concrete nouns, and abstract nouns. Okay? So these are four types of nouns. Okay? Now the first type of nouns we'll study about is common nouns. What are common nouns? See, they are names used for people, places, animals or things. ये वो नाम होते हैं जो हम किसी भी animal के लिए, किसी person के लिए, किसी thing के लिए, किसी place के लिए use करते हैं. Commonly they are used for every type of that category. किसी भी type के person के लिए, किसी भी टाइप के एनिमल के लिए, और एनी टाइप ऑफ प्लेस और एनी टाइप ऑफ थिंग. सो दोज वर्ड्स आर नोन एज कॉमन नाउंस. कॉमन वर्ड इटसेल्फ इज टेलिंग दैट जनरली सबके लिए यूज कर सकते हैं हम. ठीक है? देखिए, फॉर एग्जांपल, आई हैव रिटन एन एग्जांपल हियर. दिस गर्ल इज ब्यूटीफुल. दिस गर्ल इज ब्यूटीफुल. अब यहां पे कॉमन नाउन क्या है? व्हाट इज कॉमन नाउन? गर्ल. ठीक, दिस इज कॉमन नाउन. दिस गर्ल इज ब्यूटीफुल. अब बहुत सारी लड़कियां हो सकती हैं वहां पे. कोई भी एक लड़की के लिए कहा जा रहा है दिस गर्ल इज ब्यूटीफुल. इट्स यूज फॉर कॉमन. ठीक है? कॉमन लड़की के लिए कहा जा रहा है दिस गर्ल इज ब्यूटीफुल. ठीक है? सो दीज टाइप ऑफ नाउन्स. और एग्जाम्पल्स लाइक बॉय, मैन, वुमेन. ठीक है? ठीक, कैट. ऑल राइट. सो दीज टाइप ऑफ नाउन्स विच आर यूज जनरली फॉर ऑल द कैटेगरीज आर नोन एज कॉमन नाउन्स. सो दीज आर नोन एज कॉमन नाउन्स. नाउ सी नेक्स्ट टाइप ऑफ नाउन्स. एज यू कैन सी इट्स रिटन हियर इज प्रॉपर नाउन्स. ठीक है? प्रीवियसली अभी हमने क्या किया? कॉमन नाउन्स. नाउ वी आर गोइंग टू डू proper nouns. What are proper nouns? See here, they are used to name a particular person, place, animal or thing. Ye nouns bhi animal, thing, place ke liye hi use kiye jate hain. But one thing aap yahan dekh sakte hain, ek cheez add ki hai, particular. Why this particular has been added here? इस पर्टिकुलर को क्यों स्पेसिफिकली ऐड किया? मींस इसका मतलब
नाउन्स, पर्टिकुलर नेम, हम उसका स्पेशल, उसका जो नाम है उस नाम से उसको बुलाते हैं या बात करते हैं, तो दैट टाइप ऑफ नाउन इज नोन एज प्रॉपर नाउन्स. ठीक. अनदर रूल ऑफ दिस इज सी, प्रॉपर नाउन्स ऑलवेज बिगिन विद द कैपिटल लेटर. और प्रॉपर नाउन्स को हम हमेशा कैपिटल लेटर में लिखते हैं. दे आर ऑलवेज, दे ऑलवेज बिगिन विद कैपिटल लेटर. हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होते हैं. रिमेंबर, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था नाम का. मेरा नाम, आई ऑलवेज राइट माय नेम विद जी, कैपिटल जी. आपका नाम है, इफ योर नेम इज रमेश, सो यू विल बिगिन योर नेम आर, कैपिटल आर लिखते हैं, है ना. सो ये होता है प्रॉपर नाउन, दैट ऑलवेज वी बिगिन दैट प्रॉपर नाउन, द फर्स्ट लेटर वी ऑलवेज बिगिन इज इन कैपिटल लेटर, बिग लेटर से लिखते हैं. ठीक है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, सी विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल आपको समझ में आ जाएगा. सी इट्स वेरी इजी, दीज ऑल थिंग्स यू हैव डन इन क्लास 4 ऑलरेडी, सो आई थिंक, आई होप कि आपको डिफिकल्टी नहीं होगी. सीता रन्स वेरी फास्ट. सीता रन्स वेरी फास्ट. ठीक. नाउ व्हाट इज नाउन इन दिस, इसमें नाउन क्या है, सीता. नाउ व्हिच टाइप ऑफ नाउन इज दिस, इट इज प्रॉपर नाउन. व्हाई, बिकॉज सीता एक लड़की का नाम है. हम पर्टिकुलर किसके बारे में बात कर रहे हैं, सीता के बारे में बात कर रहे हैं. तो सीता एक लड़की का नाम है. स्पेसिफिकली हम उसका नाम लेके बात कर रहे हैं कि सीता, और कोई लड़की नहीं, सीता. सीता तेज दौड़ती है, बहुत तेज दौड़ती है. तो जो इसका ये नेम है, दिस इज नोन एज प्रॉपर नाउन. और अगर यहाँ पे सीता की जगह शी होता, अगर सीता की जगह पे शी होता, शी रन्स वेरी फास्ट, तो वो क्या बन जाता, कॉमन नाउन. सी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कॉमन नाउन में किसी गर्ल का स्पेसिफिक नेम नहीं है. ऑल राइट, बट हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट प्रॉपर नाउन इन विच आई हैव रिटन अ स्पेशल नेम, दैट इज ऑफ वन गर्ल, एंड दैट गर्ल नेम इज सीता. तो हेयर वी आर टॉकिंग पर्टिकुलरली अबाउट सीता. सो दीज टाइप ऑफ names are known as proper nouns. All right.